एसआईआर को लेकर टीएमसी सांसद सागरिका घोष ने चुनाव आयोग पर बीजेपी को फायदा पहुंचाने के लिए मतदाता सूची प्रक्रिया में हेरफेर का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि गैर एनडीए के 23 विपक्षी दल इस मुद्दे पर एकजुट है और सभी ने सीजेआई को संयुक्त पत्र लिखकर चुनावी प्रक्रिया की न्यायिक जांच की मांग की है। सागरिका घोष का दावा है कि एसआईआर प्रक्रिया का इस्तेमाल चुनाव परिणामों को प्रभावित करने के लिए किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पूरे मामले पर सुप्रीम कोर्ट को ध्यान देना चाहिए। विपक्ष का कहना है कि चुनावी प्रक्रिया की पारदर्शिता बनाए रखना लोकतंत्र के लिए बेहद जरूरी है।